सीलिंग फैन की जो बेयरिंग सीट होती है वह चलते चलते बहुत दिनों में जब हो जाता है तो वह घिस जाते हैं। तो इसको करते क्या हम, अगर साफ नहीं बदलना है तो उसको बेयरिंग सीट को हम वेल्डिंग करते हैं बेयरिंग सीट के ऊपर। इसके बाद लेथ मशीन में उसको इंसर्ट करके जो एक्स्ट्रा मटेरियल होता है उसको घिसा जाता है या उसको छिलाई कर देते हैं और माइक्रोमीटर से उसको बेयरिंग के साइज के अकॉर्डिंग ही मेजर किया जाता है। मेजर करने के बाद उसको हम अपने जो सीलिंग फैन का बॉडी है उसमें फिट कर देते हैं।